पुराने नज़ले, कफ, कोल्ड, सर्दी, जुकाम के लिए सबसे बड़ी होम रेमेडी रामबाण है। 100 ग्राम बादाम और इसमें मिला देते हैं बादाम से आधी 50 ग्राम ये खांड है और इसमें मिला दिया 25 ग्राम काली मिर्च। जितना बादाम उससे आधी खांड, उससे आधी काली मिर्च, और इसको मिला करके और इसको पाउडर कर लेते हैं। खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। 1 चम्मच बस ऐसे ही खा जाइए।